हे गाइस गौरव बैक विद अनदर वीडियो। और गाइस इस वीडियो पे जो है मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ Keychron K2 V2 की। सो लेट्स बिगिन। So guys, this is the box for this Keychron K2 and this is the version 2 of this keyboard and it says sleek compact wireless mechanical keyboard। तो जी हाँ, ये आपको एक वायरलेस मैकेनिकल कीबोर्ड जो है देखने के लिए मिलता है और आप इसको जो है एज अ वायर्ड बोर्ड के साथ भी यूज़ कर सकते हैं और ये पीसी, मैक, विंडोज़, एंड्रॉयड, आईओएस सबके साथ जो है कंपेटिबल है। बैक साइड की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो है आपको कुछ स्पेसिफिकेशंस के बारे में भी बताया गया है, जहाँ पर आपको एक कॉम्पैक्ट डिज़ाइन जो है देखने के लिए मिलने वाला है। डुअल कंपैटिबिलिटी का जो है आपको सपोर्ट देखने के लिए मिलेगा, जिसके थ्रू आप इसको मैक और विंडोज़ दोनों पे जो है यूज़ कर सकते हैं इजीली। वायरलेस एंड वायर्ड दोनों की जो है आपको यूसेज देखने के लिए मिलने वाली है। साथ ही साथ आप जो है इसको 3 अलग अलग डिवाइसेस के साथ एक साथ पेयर कर सकते हैं। बैटरी लाइफ अगर मैं बात करूँ तो यहाँ बॉक्स पे लिखा है कि इसके अंदर आपको 4000 mAh की जो है बैटरी देखने के लिए मिलने वाली है। अगर आप RGB लाइटिंग को जो है डिसेबल कर देंगे तो आप जो है इसको ईजिली 4 वीक्स तक जो है यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपको जो है इसके अंदर 15+ RGB लाइटिंग इफ़ेक्ट्स जो है देखने के लिए मिलने वाले हैं। इस कीबोर्ड के अंदर जो है आपको कस्टमाइजेशन के 3 ऑप्शन जो है देखने के लिए मिलते हैं, जिसमें आप जो है ब्राउन स्विचेस, ब्लू स्विचेस और रेड स्विचेस के लिए ऑप्ट कर सकते हैं। मेरे पास इस वीडियो के अंदर जो है ब्राउन स्विचेस वाला वर्जन है, क्योंकि आई थिंक द ब्राउन स्विचेस वर्जन इज़ द बेस्ट वर्जन। आप जो है ब्लू और रेड के लिए भी जा सकते हैं। सो नाउ लेट्स जस्ट स्टार्ट द अनबॉक्सिंग एंड ऑन दिस एंड वी हैव अ टेप। लेट मी जस्ट ब्रेक दिस seal and yeah, there we go, and I think this will open like this, and here we have the first thing. So if you are a window user, please find the appropriate keycaps in the box, then follow the instructions below to find the and replace the following keycap. So I think it is customized for the Mac, और basically मेरे लिए एक benefit है क्योंकि I am a Mac user and I need the keys for Mac, so I think they are pre-applied on, but you can swap them with the Windows keys as well. साथ ही साथ जैसे ही हम जो है इस फोम को रिमूव करते हैं तो यहाँ पे जो है हमें अपना कीबोर्ड देखने के लिए मिलता है और यहाँ पे भी जो हमें एक सेक्शन देखने के लिए मिलता है। तो इसको जो है मैं रिमूव करता हूँ और यहाँ पे जो है हमें एक्स्ट्रा की कैप जो है देखने के लिए मिल जाएंगे। साथ ही साथ आपको बॉक्स के अंदर एक माइक्रो USB A टू एंगुलर माइक्रो USB C वाली जो है ब्रेडेड केबल देखने के लिए मिलती है, जिसको जो है आप वायर्ड कनेक्शन के टाइम या फिर जो है चार्जिंग के लिए यूज में लेंगे। साथ ही साथ आपको बॉक्स के अंदर जो है एक की रिप्लेसमेंट टूल और यूजर मैनुअल जो है देखने के लिए मिल जाती है। और फाइनली हमें बॉक्स के अंदर जो है मेन कीबोर्ड देखने के लिए मिल जाता है। तो इस बॉक्स को जो है मैं ज़रा साइड पे कर देता हूँ और जो है बात करने वाले हैं हम इस मेन कीबोर्ड के बारे में। तो इसको जो है हम कुछ इस तरह से निकाल लेंगे। तो कुछ इस तरह का जो है हमें ये कीबोर्ड देखने के लिए मिलता है और बेसिकली इसमें जो है आपको ये प्लास्टिक देखने के लिए मिल जाएगा। तो कुछ इस तरह का जो है आपको ये कीबोर्ड देखने के लिए मिलता है। आपको जो है इसमें नंबर पैड यहाँ पे जो है देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे जो है आपको कोई भी नंबर पैड देखने के लिए नहीं मिलने वाला है। और अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो काफ़ी ज़्यादा जो है स्टडी बिल्ड क्वालिटी जो है देखने के लिए हमें मिलती है। और हमें ऑरेंज एस्केप की भी जो है देखने के लिए यहाँ पे मिलती है, जिसको जो है आप चेंज कर सकते हैं ग्रे एस्केप की से। और यहाँ पे जो है हमें कमांड वाली की देखने के लिए मिलती है, जिसको जो है आप ऑल्ट के साथ जो है चेंज कर सकते हैं। टॉप राइट पे जो है आपको एक बल्ब वाला बटन की ऑप्शन देखने के लिए मिलती है, जिससे जो है आप RGB लाइटिंग इफेक्ट्स को जो है चेंज कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं तो आप इसको भी जो है ऑरेंज की कैप के साथ रिप्लेस कर सकते हैं। कीबोर्ड के लेफ्ट हैंड साइड की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे जो है आपको माइक्रो USB C वाला चार्जिंग का पोर्ट, एंड्रॉयड और iOS में स्विच करने के लिए बटन, और साथ ही साथ आपको जो है वायर और ब्लूटूथ वाला या अगर कीबोर्ड को ऑफ करना है उसके लिए भी जो है आपको यहाँ पर एक बटन देखने के लिए मिल जाता है। कीबोर्ड की बैक साइड पे आपको जो है 2 हाइट एडजस्टेबल फीड्स जो है देखने के लिए मिल जाते हैं, जो आपको डुअल लेयर वाले देखने के लिए मिलने वाले हैं। अब जो मैं नेक्स्ट चीज़ के बारे में बात करने वाला हूँ वो है इसकी RGB लाइटिंग के बारे में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं अभी आपको जो है कुछ इस तरह की RGB लाइटिंग देखने के लिए मिलती है, बट आपको जो है इसके अंदर 15+ RGB कलर मोड्स जो है देखने के लिए मिलने वाले हैं और उनको जो है आप चेंज कर सकते हैं। सिंपली जो आपको यहाँ पे ये बटन मिलता है बल्ब वाला, उसको दबा के। तो जैसे
कि आप देख सकते हैं अभी ये रेड हो गया है, और अगर मैं इसको वापस से प्रेस करूंगा तो आप जो है अलग अलग मोड्स के अंदर जो है इसको स्विच कर सकते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा एक कूल एक चीज़ लगती है कि आपको ये मैकेनिकल प्लस RGB कीबोर्ड जो है देखने के लिए मिल जाता है। तो गाइस अगर मैं बात करूँ इस कीबोर्ड की प्राइस की और अवेलेबिलिटी की, तो इंडिया में जो इसकी प्राइस है वो है अराउंड ₹7,399, तो 7,400 का जो है आपको ये कीबोर्ड देखने के लिए मिलता है। बट ये जो कीबोर्ड है आपको फ्लिपकार्ट या अमेजोन पे देखने के लिए नहीं मिलेगा। इनफैक्ट कीक्रॉन का कोई भी प्रोडक्ट जो है आपको अमेजोन इंडिया या फ्लिपकार्ट के ऊपर देखने के लिए नहीं मिलता। आप जो है कीक्रॉन के प्रोडक्ट्स को बाय कर सकते हैं डायरेक्टली कीक्रॉन की साइट से, जिसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। तो आप वहाँ पे जाके जो है इनके बाकी प्रोडक्ट्स को चेकआउट कर सकते हैं और इस कीबोर्ड को भी आप चेकआउट कर सकते हैं और वहीं से जो है आप डायरेक्टली परचेस भी कर पाएंगे। नाउ यू मस्ट बी थिंकिंग कि इतना महंगा कीबोर्ड लेने की ज़रूरत क्या है, अगर मैकेनिकल भी चाहिए तो मैकेनिकल में भी आपको सस्ते ऑप्शंस देखने के लिए मिलते हैं। बट कीक्रॉन जो है काफ़ी एक बढ़िया कंपनी है और पॉपुलर यूट्यूबर्स लाइक MKBHD 9to5 Mac, बहुत सारे जो यूट्यूबर्स हैं वो कीक्रॉन के इसी प्रोडक्ट को जो है यूज़ करते हैं। काफ़ी ज़्यादा जो है एक ये ट्रस्टेड प्रोडक्ट है कीक्रॉन का। तो अगर आप एक मैक यूज़र हैं तो आप समझ सकते हैं कि आपको कितना मुश्किल हो जाएगा कि और कीबोर्ड लेना, या फिर आपको जो है डायरेक्टली एप्पल का ही जो है कीबोर्ड लेना पड़ता है, जो आपको इंडिया में अराउंड 9,000 का देखने के लिए मिलता है और वो बेसिक एक सिंपल कीबोर्ड होता है। और ये कीबोर्ड जो है आपको 7,400 के अंदर एक मैकेनिकल कीबोर्ड प्लस RGB कीबोर्ड देखने के लिए मिल रहा है और वो जो है मैक पे भी काम करता है। और साथ ही साथ आप जो है इसको अपने आईफोन या अपने एंड्रॉयड फ़ोन के साथ भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। सो गाइस अगर मैं बात करूँ कि किस तरह से जो आप इस कीबोर्ड को अपने PC या लैपटॉप के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, तो काफ़ी सिंपल प्रोसेस है। आपने जो है ये फंक्शन की और इस 1 की को जो है प्रेस करके रखना है और ये जो है पेयरिंग मोड में चला जाएगा और साइड में जो है आपको लाइट ब्लिंक होती हुई भी दिख जाएगी। उसके बाद जो है आपको अपने PC के ऊपर जो है सेटिंग्स के अंदर, अगर आपके पास मैक है तो उसमें ब्लूटूथ सेटिंग्स पे जाके जो है आपको ये कीक्रॉन K2 जो है आपको शो कर देगा और आपने जो है सिंपली इसको कनेक्ट कर लेना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने जो है इस कीबोर्ड को अब कनेक्ट कर लिया है और अब ये मेरे मैक के साथ जो है सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। सो गाइस अब हम बात करने वाले हैं इस कीबोर्ड की क्लिकीनेस और जो इसकी जो कीज़ हैं उसकी क्वालिटी कैसी है उसके बारे में। तो कीज़ की क्वालिटी जो है आपको काफ़ी जो है अच्छी देखने के लिए मिल जाती है, साथ में काफ़ी क्लिकी आपको जो है कीज़ देखने के लिए मिलने वाली है। और आपको जो है मैं एक की साउंड टेस्ट भी जो है दे देता हूँ। सो गाइस क्वेश्चन कम्स कि क्या आपको ये कीबोर्ड लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। अब गाइस इसके ना दो आंसर हो सकते हैं। फर्स्ट आंसर बीइंग इफ़ यू आर अ मैक यूजर एंड यू आर लुकिंग फॉर अ मैकेनिकल कीबोर्ड, इफ़ यू वांट अ मैकेनिकल कीबोर्ड एंड यू कैन स्पेंड अबाउट 7 to 8,000, देन येस डेफिनेटली दिस इज़ अ ग्रेट ऑप्शन। बट अगर आपके पास जो है इतना स्पेंड आप नहीं कर सकते तो आप जो है इसको स्किप कर दीजिए। और भी बहुत सारे मैकेनिकल कीबोर्ड्स अवेलेबल है मार्केट के अंदर, बट आई हाईली डाउट कि जो है बहुत सारे मैक के साथ काम नहीं करेंगे। सो इफ़ यू आर अ मैक यूज़र देन येस दिस इज़ अ ग्रेट कीबोर्ड। बट अगर आप जो है विंडोज़ यूज़र हैं और आपको मैकेनिकल कीबोर्ड चाहिए, देयर आर प्लेंटी ऑफ ऑप्शंस आउट देयर which are much cheaper than this one. I will try to link one such below in the description. If you want to buy a mechanical keyboard you can check that. So guys अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप इस कीबोर्ड की कीज़ को जो है रिप्लेस कर सकते हैं इस टूल को यूज़ करके, जो आपको जो है इसके बॉक्स के अंदर ही देखने के लिए मिलने वाला है। So guys कीज़ को रिप्लेस करने के लिए आप जो है इस टूल को सिंपली थोड़ा सा ओपन कर लीजिए और उसके बाद आप जो की को रिप्लेस करना चाहते हैं उसको जो है इसके अंदर कुछ इस तरह से जो है आप फिट कर सकते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने जो है इस की को इसके अंदर फिट कर लिया है और उसके बाद जो है आप सिंपली कीबोर्ड को पकड़ के जो है इसको निकाल सकते हैं कुछ इस तरह से और आप जो है इसको रिप्लेस कर सकते हैं किसी और की के साथ। और की को वापस लगाने के लिए आप जो है सिंपली की को डायरेक्टली इस की पोजीशन पर लगाइए और आप जो है हल्का सा प्रेस करने के बाद इसको वापस से अटैच कर पाएंगे। सो गाइस आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगे तो इस वीडियो को जो है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, चैनल को जो है सब्सक्राइब भी कर दीजिए। थैंक यू।